नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल आयुर्वेद रत्न में। दोस्तों, आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं लौंग खाने के फायदे, तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। दोस्तों, हमारे किचन में ऐसे कई सारे मसाले हैं जिनके प्रयोग से हम स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों को ठीक कर सकते हैं। हल्दी इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। अपने एंटीसेप्टिक गुण के कारण इसे घाव भरने, ठीक करने, सुंदरता पाने आदि के लिए प्रयोग में लाया जाता है। लेकिन हल्दी के अलावा भी और कई सारे मसाले हैं जिनका औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। लौंग इन्हीं में से एक है। रात में लौंग खाने के फायदे। लौंग में यूजेनॉल होता है जो साइनस व दांतों के दर्द जैसी स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों को ठीक करने में मदद करता है। लौंग की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए सर्दी में ये बहुत लाभदायक है। आज हम आपको लौंग के एक ऐसे प्रयोग के बारे में बताएंगे जिसे अपनाने से कुल 5 शारीरिक परेशानियों का अंत हो जाता है। इस प्रयोग के अनुसार रात में सोने से पहले आपको 2 लौंग ग्रहण करने हैं, लेकिन लौंग सीधा खाने हैं या इसके तेल का प्रयोग करना है या फिर कोई अन्य एक्सपेरिमेंट, ये रोग के अनुसार आगे जानिए। पेट का दर्द। अगर किसी को रोजाना पेट दर्द रहता है, पाचन शक्ति कमजोर है, रात को सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ वो 2 लौंग निगल सकता है या फिर खाना खाने के बाद 1 लौंग चबा सकता है। कुछ दिनों तक ऐसा करने से पेट दर्द की परेशानी में काफी कमी आ जाएगी। सिर का दर्द। पेट दर्द के अलावा सिर दर्द ठीक करने में भी लौंग सहायक है। इसके लिए जब भी सिर में दर्द हो तो पेन किलर की जगह 1-2 लौंग गुनगुने पानी के साथ लें, कुछ ही देर में आराम मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात तो ये है कि लौंग अन्य पेन किलर की तरह कोई साइड इफेक्ट नहीं करता। गले में खराश। मौसम बदलते ही या फिर बाहर कुछ गलत खा लेने से यदि गले में खराश हो तो 1 लौंग चबा लें या उसे जीभ पर रखकर चूसते रहें। इससे गले की खराश या दर्द दोनों में बहुत आराम मिलता है। सर्दी लग जाए तो थोड़े से शहद में लौंग लें। ये प्रयोग 3-4 दिन करने से सर्दी छूमंतर हो जाएगी। मुहासों में लौंग का प्रयोग। दोस्तों, लौंग के प्रयोग से मुहासे, ब्लैक हेड्स या व्हाइट हेड्स से भी छुटकारा पाया जा सकता है। इसके लिए अपने स्किन के अनुसार आप जिस भी फेस पैक का इस्तेमाल करते हो उसमें थोड़ा सा लौंग का तेल मिला लें। हफ्ते में 2 बार चेहरे पर लगाएं। कुछ ही दिनों में चेहरों से मुहासे गायब हो जाएंगे और चेहरा चमकदार हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थे लौंग खाने के फायदे। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी बांटिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि हम आगे भी आपसे मिलेंगे इसी तरह की किन्हीं खास जानकारियों के साथ। तब तक दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।